सो हेलो गाइस, आई एम बैक विद अनदर वीडियो। और आज मैं आपको दिखाऊंगा Kawasaki Z800 बाइक है। बहुत बढ़िया बाइक है, भैया ने रैप कराई हुई है पर्पल कलर में। तो चलो दिखाते हैं उसके सिनेमेटिक, एंजॉय करो। तो भाई आपने देख लिए सिनेमेटिक शॉट, और अब मैं आपको इसकी जितनी चीज़ें इसके अंदर लगे हुए हैं, जो पार्ट आफ्टर मार्केट जो है, वो मैं आपको उनके सब के बारे में बताता हूँ। तो चलो देखते हैं। तो दोस्तों, मैं जैसा कि आपको बता रहा था, इसमें जो चीज़ें लगी हुई हैं मैं आपको बताऊँगा। तो देखो, इसमें RNG की रेसिंग किट लगी हुई है पूरी। तो जो कि ये जो किट है, ये आपकी पूरी बाइक को, जैसे कहीं गिर जाती है बाइक, तो उसको डैमेज होने से बचाती है पूरी किट। जैसे आप देख सकते हैं RNG के यहाँ पे लोगो लगा हुआ है, यहाँ पे क्रैश गार्ड भी लगे हुए हैं कि जो गिरने से आपको आपकी बाइक को प्रोटेक्ट करेंगे पूरा, जिससे आपकी बाइक जो है पार्ट्स जो क्रैश नहीं होंगे। और भी है, आपको चीज़ें और भी दिखाता हूँ। और दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें SC प्रोजेक्ट का जो है एग्जॉस्ट लगा हुआ है, और इसकी ये बहुत लाउड एग्जॉस्ट में से आता है ये। जैसे SC प्रोजेक्ट हो गया और रेस फिट हो गया, ये दोनों लाउड एग्जॉस्ट में आते हैं। तो चलो इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं, आपको आवाज़ सुनाते हैं। और इसको स्टार्ट जैसे ही करेंगे, आप हेडफोन लगा लेना, हेडफोन से जैसे कि आप अच्छी आवाज़ आएगी पूरी एग्जॉस्ट की। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो भाइयों, जैसा कि मैंने बोला था, स्टार्ट करके दिखाते हैं बाइक को। देखो भाई, आवाज़ देखो कितनी लाउड है। टोटल मार दे।